Good morning students. Today we will study listening skill. इसमें हमें क्या पढ़ना है? एस साउंड को स्टडी करना है कि एस को इंग्लिश में किन किन तरीकों से हम बोल सकते हैं. Let's start. There is three ways to say S in English. इंग्लिश में एस को तीन तरीकों से बोल सकते हैं. एस सौ, ये सौ साउंड है तो सौ कैट्स. फिर बीज में जो, सबको ये जो भी बोल सकते हैं. एंड ईज, आई एंड जेड. ईज वर्ड्स ईज साउंड क्रिएट करता है. तो देखते हैं कैसे. कैट्स में कैट्स जब हम बोलते हैं कैट्स तो क्या साउंड हो रहा है? सौ साउंड निकल रहा है. बीज में जो साउंड निकल रहा है. हॉर्सेस, और यही ईएस कौन सा साउंड प्रोड्यूस कर रहा है? हॉर्सेस एज साउंड का प्रोड्यूस कर रहा है. तो इसको क्या बोला है? आपके लास्ट पेज पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं. ये हमने उन वर्ड्स को राइट कर लिया है. आपको क्या करना है? इन वर्ड्स को 3 पार्ट्स में डिवाइड करना है. जो एस साउंड कर रहा है उसको अलग लिखना है. जो साउंड जो प्रोड्यूस कर रहा है उसको अलग लिखना है. एंड ईज साउंड जो प्रोड्यूस कर रहा है उसको यहाँ राइट करना है. चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं. पहले इसको बोल के देखते हैं क्या वर्ड क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहा है. तो फर्स्ट इज सार्स. व्हाट इज दिस? सार्स. दिस ग्रास. दिस वन leaves. Books, boxes, houses, glasses, cows, buses, mats, trees, tells. ओके, अब चलिए हम इसको ट्रेबलेट कर लेते हैं. टेबल में कर लेते हैं, ट्रेबलेट कर लेते हैं इसको. सार्स में कौन सा साउंड आ रहा है? स साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं. इसलिए हम क्या करेंगे? इसको राइट कर लेंगे. सार्स. देन ग्रास, ये कौन सा साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं? स साउंड प्रोड्यूस कर रहा है. इसको भी लिखेंगे ग्रास. लीव्स, कौन सा साउंड प्रोड्यूस कर रहा है? ईज. इसको हम लिखेंगे लीव्स. बुक्स, साउंड. बॉक्सेस, कौन सा साउंड प्रोड्यूस कर रहा है? एज. बॉक्सेस. हाउसेस, एज. ये भी ये साउंड प्रोड्यूस कर रहा है. ग्लासेस, ये भी ये साउंड प्रोड्यूस कर रहा है. काउज, ये जो साउंड प्रोड्यूस कर रहा है. बसेस, कौन सा साउंड प्रोड्यूस कर रहा है? इसको हम उसमें लिखेंगे बसेस. मैट्स, साउंड प्रोड्यूस कर रहा है. ट्रीज, ईज, ये लास्ट वाला ट्रीज. टेल्स, ये क्या है? तो एक बार हम फिर से बोल के देख लेते हैं कि क्या ये सही है. इसको जब बोलेंगे तो अपने आप ही जो साउंड क्रिएट करेगा वो एस वाले में लिखेंगे. जो बोलने में जो जैसा हिंदी का जो साउंड लगेगा उसको जेड वाले में राइट करेंगे. और लास्ट में जो एज साउंड क्रिएट करे वो आई जेड वाले में राइट करेंगे. तो देख लेते हैं. सार्स, ग्रास, ये भी सो आ रहा है. बुक्स, ये भी सा साउंड है. मैट्स, सा साउंड.
एज साउंड। ये एस कोई 3 वे में हम इसको बोलते हैं। ओके, अब हमने क्या बोला था, द स्ट्रेंज मेडिसिन लेसन का एक्सरसाइज है लिसनिंग स्किल है। इसमें हमने उसमें बोला था कि आपको क्या पढ़ने को मिलेगा, एच साउंड पढ़ने को मिलेगा। तो चलिए कुछ वर्ड्स को हम बोलते हैं एंड इसी को आप भी क्या करेंगे, प्रोनाउंसिएट करेंगे। चलिए, हैप्पी, व्हाट इज दिस, हैप्पी, हेड, हेलो, हील, हार्ट, हीरो, हैंड, हेल्दी, ह्यूमर, हिस्ट्री, हिस्टोरी, हु, हेल्पफुल। एक बार और सुनते हैं, हैप्पी, ही, हेड, हेलो, हील, हार्ट, हीरो, हैंड, हेल्दी, ह्यूमर, हिस्टोरी, हु, हेल्पफुल। इसको आप प्रोनाउंसिएट खुद से करेंगे और साउंड्स को सीखेंगे। ओके, जितना ही बोलेंगे उतना ही ज़्यादा आपका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, क्लियर होगा, साफ होगा। ओके, तो इसको आपको प्रोनाउंसिएट करेंगे, बोल के प्रैक्टिस करेंगे। इसके आगे के वीडियो में आपको ग्रामर सेक्शन पढ़ने को मिलेगा।